हर एक बने राणी झांसी मैं मालक देश का हर मंसूर होता है क्यों जिते भी आलना पौन पंछी कैरी बिजली का डर जे दूर हो जाए वे अक्का तुम्हें बच्चे मिठास भर जाए रीथा अते डकानों अंगूर हो जाए जैरी सबां दे सिरां विच भरे अमृत शौर करन लई आप मजबूर हो जाए मेरे दाता जी तेरी दरगाह अंदर मेरी कूक जे किते मंजूर हो जाए मेरी कूक जे किते मंजूर हो जाए दुखी किसे नूं नाहीं मैं होण देवां कौडे रच के भग जां मालका नूं इस धरती ते ਤਰ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੀ ਛਤਰ ਛਾਇਆ ਹੈ ਪੰਜ ਪਿਆਰੇ ਸਾਹਿਬਾਨ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਯੋਗ ਗਵਾਹੀ ਦੇ ਕੇ ਸਮੁੱਚੀ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ ਦੇ ਉਦਮ ਦੇ ਨਾਲ ਸਮੁੱਚੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਦੇ ਸਹਿਯੋਗ ਦੇ ਨਾਲ ਅੱਜ ਧੰਨ ਧੰਨ ਸਾਹਿਬ ਕਮਾਲ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦੇ ਦਾਨੀ ਪੰਥ ਦੇ ਬਾਣੀ ਧੰਨ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੇ ਆਗਮਨ ਪੁਰਬ ਨੂੰ ਮਨਾਉਣੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਨਗਰ ਕੀਰਤਨ ਦੇ ਰੂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੁਰੂ ਘਰਾਂ ਤੋਂ ਆਰੰਭ ਹੋ ਕੇ ਪਹਿਲੇ ਪੜਾਅ 'ਤੇ ਨਗਰ ਕੀਰਤਨ ਪਹੁੰਚੇ ਹੈ ਔਰ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਇੱਥੋਂ ਵਾਲੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸੋਹਣੇ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਜੀ ਆਇਆ ਆਖਿਆ ਅਤੇ ਸੰਗਤਾਂ ਲਈ ਚਾਹ ਅਤੇ ਪਕੌੜਿਆਂ ਦੇ ਲੰਗਰ ਦਾ ਪ੍ਰਬੰਧ ਕੀਤਾ ਤਾਂ ਸਤਸੰਗ ਦੀ ਸੀਮਿਤ ਸਮਾਂ ਇੱਕ ਢਾਡੀ ਬੰਨ ਕੇ ਢਾਡੀ ਕਲਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੁਗਰੀ ਕਹਿ ਕੇ ਖਿਮਾ ਨੇ ਜਾਤਕ ਹੋ ਜਾਣਾ ਫਿਰ ਅਗਲੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਹਾਜ਼ਰੀ ਲਵਾਉਣੀ ਹੈ ਦਸ ਰੰਗ ਦਿਓ ਅਜਾਤ ਕੋ ਕਹਿਣ ਦੀ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੀ ਬਖਸ਼ੀ ਗੁਰੂ ਫਤਿਹ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਂਝ ਪਾਈਏ ਤਾਂ ਕਿ ਸਾਹਿਬ ਕਿਰਪਾ ਕਰਨ ਸਾਡੀ ਸਾਂਝ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਹੋਰ ਪੱਕੀ ਹੋ ਜਾਵੇ ਸਤਿਗੁਰ ਰਹਿਮਤ ਕਰਕੇ ਸਾਡੇ ਝੋਲੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿਮਤ ਦਾ ਕੁੰਕਾ ਪਾ ਦੇਣ ਤਾਂ ਕਿ ਸਾਡਾ ਇਸ ਸੰਸਾਰ 'ਤੇ ਆਉਣਾ ਜਾਣਾ ਸੌਖਾ ਹੋ ਜਾਵੇ ਸੋ ਸਤਸੰਗ ਦੀ ਕੋਈ ਵੀ ਰਸਨਾ ਬਾਣੀ ਨਾ ਹੈ ਕਰੋ ਮਨੋਂ ਮਿੱਟੀਆਂ ਤਾਂ ਮਨ ਜਦੋਂ ਗੁਰ ਚਰਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਵਾਰ ਕਹਿਣ 'ਤੇ ਸੱਤੇ ਬੁਲਾਵਾ ਖੋਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਗੁਰੂ ਸਤਸੰਗ ਜੀ ਧੰਨ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਮਹਾਰਾਜ ਅੱਜ ਕਿੱਥੇ ਪਹੁੰਚੇ ਨੇ ਉਹ ਇਲਾਹਾਬਾਦ ਦੀ ਧਰਤੀ ਤੇ ਇੱਥੇ ਸਵਾਲ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਧਰਤੀ ਤੋਂ ਉੱਠ ਕੇ ਬਿਹਾਰ ਦੀ ਧਰਤੀ ਤੇ ਪਰਮਲੀ ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਧਰਤੀ ਤੇ ਕਿਉਂ ਗਏ ਇਸ ਦਾ ਇੱਕ ਕਾਰਨ ਸੀ ਜਿਹੜੇ ਕਾਰਨ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਅਗਲੇ ਪੜਾਅ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਿਚਾਰਾਂਗੇ ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਕ ਸਮਾਂ ਬੜਾ ਸੀਮਿਤ ਹੈ ਮੇਰੇ ਸਾਹਿਬ ਇਲਾਹਾਬਾਦ ਦੀ ਧਰਤੀ ਤੇ ਪੁੱਜੇ ਨੇ ਜਿੱਥੇ ਗੰਡਕ ਅਤੇ ਜਮਨਾ ਦਾ ਮਿਲਣ ਹੁੰਦਾ ਹਿੰਦੂ ਮਤ ਦਾ ਇੱਕ ਵਿਚਾਰ ਹੈ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਸਰਸਵਤੀ ਨਦੀ ਗੁਪਤ ਰੂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਵਿਚਰਦੀ ਹੈ ਇਸ ਕਰਕੇ ਹਿੰਦੂ ਲੋਕ ਉਸ ਨੂੰ ਪ੍ਰਯਾਗ ਰਾਜ ਤਰਵੈਣ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਮੇਰੇ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੇ ਇੱਥੇ ਚਰਨ ਪਾਏ ਨੇ ਇਹ ਤਰਵੈਣ ਤਾਂ ਤਰਵੈਣ ਸਾਹਿਬ ਹੋ ਗਿਆ ਅੱਜ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲਾ ਹੋਇਆ ਹੈ ਮਾਤਾ ਨਾਨਕੀ ਜੀ ਨੇ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੇ ਚਰਨ ਪਰਸੇ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਸਿੱਖ ਇਤਿਹਾਸ ਪੜ੍ਹੀਏ ਨਾ ਦੋ ਨਾਨਕੀ ਸ਼ਬਦ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਜਿੱਥੇ ਬੇਬੇ ਨਾਨਕੀ ਆਵੇ ਔਰ ਅਰਥ ਹੈ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੇ ਵੱਡੇ ਭੈਣ ਜੀ ਜਿੱਥੇ ਮਾਤਾ ਨਾਨਕੀ ਜੀ ਆਵੇ ਉੱਥੇ ਅਰਥ ਹੈ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੇ ਮਾਤਾ ਜੀ ਗੁਰੂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਮਹਾਰਾਜ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪਿਆਰੇ ਬਹਿਣ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਮਹਾਰਾਜ ਕਦ ਤੱਕ ਦੇ ਅੰਤਰ ਕੀ ਜਾਣਤ ਭਲੇ ਬੁਰੇ ਕੀ ਤੀਰ ਪਛਾਣ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਵਾਲ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਮੈਂ ਅੱਜ ਉਲਟੀ ਗੰਗਾ ਪਹੋਏ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਮੈਂ ਤੁਰੀ ਹੈ
बच्चों का हक फर्ज बनता अपने माता पिता के चरण परसन अपने माता पिता को सुख देने अज मां ने अपने पुत्र के चरण हाथ लाया इसका कारण की है तो कहनी मैं चरण अपने पुत्र ने नहीं परसे मैं गुरु नानक महाराज जी ने नौवीं चौथ के परसे हर की कर रहे और कहने मैं याद करवा चाहती हूँ जिरा बचन छेवें जामे के किया झूठा चले जाएगा मन समझ नहीं गुरु हरगोबिंद सिंह महाराज जी उन्होंने चरणों के माता नानकी जी ने एक बेनती की सी कहने मैं सोचती हूँ कि मेरा पुत्र टेगा तेग बहादुर दुनिया का पहला नाम टेगा नानकी जी ने झोली पाईया एक माला दी है जो हाथ सिमरना अपनी नौ गुजरी में देना ओनू सिमरन की बड़ी लोड़ है क्योंकि बहुत कटार कह लो खंजर कह लो यह जड़ी कटार है यह अपने पुत्र देनी याद रखी तेरे पुत्र के घर और महाबली सूरवीर पुत्र पैदा होगा जरा अज तक ना होया तो ना अज तो हो जाएगा मैं पूछना चाहते हैं कि वह बच्चन झूठा चले जाएगा गुरु तेग बहादुर महाराज जी कहते हैं जो मांगे खातर अपने के सोई सोई दे मैं नानक दास मुक्ते जो बोले की है वो है सच है गुरु नानक महाराज जी ने चरण में अरदास की जाए तरवाणी के कंधे ते खड़ के माता गुजरी जी ने की अरदास गुरु तेग बहादुर महाराज जी कहते थोड़ी अरदास अकाल पुरख ने सुन ली है परमात्मा का बचा हुआ पुत्र तेरे घर पैदा होगा ਉਹਦਾ ਨਾਂ ਗੋਬਿੰਦ ਰੱਖਣਾ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਗੋਬਿੰਦ ਅਨੰਦ ਭਗਤ ਹੋਵੇਗਾ ਉਹ ਤਾਂ ਸਮੇਤ ਪਰਿਵਾਰ ਇੱਕ ਦਿਨ ਕਿੱਥੇ ਪਹੁੰਚੇ ਨੇ ਸਾਲ ਸਾਲ ਜੋਗੀ ਹਵੇਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਥੇ ਕਿਉਂ ਪਹੁੰਚੇ ਨੇ ਅਗਲੇ ਪੜਾਅ ਤੇ ਦਾਸ ਬੇਨਤੀਆਂ ਸਾਂਝੀਆਂ ਕਰੇਗਾ ਲਓ ਸਾਸ ਜੀ ਉਹ ਹੁਣ ਸਾਹਮਣੇ ਦਾ ਸਮਾਂ ਆਇਆ ਕਹਿੰਦੇ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਹੱਥ ਆਵਾਜ਼ ਛਾਤੀ ਤੋਂ ਵਿਆਹ ਤੋਂ 33 ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਅੱਜ ਮਾਤਾ ਗੁਜਰੀ ਜੀ ਦੀ ਕੁੱਖ ਨੂੰ ਭਾਗ ਲੱਗਣ ਲੱਗਾ 22 ਦਸੰਬਰ 1660 ਈਸਵੀ ਉਹ ਸੁਣੀ ਸਤਨੀ ਉਹ ਸਾਸਰਾਂ ਦੀ ਜੋਗੀ ਧਰਤੀ ਤੇ ਉਹ ਪਾਤਰੀ ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਧਰਤੀ ਤੇ ਪੱਕਾ ਸਾਰ ਦੀ ਧਰਤੀ ਤੇ ਮੇਰੇ ਕੁਲਗੀਆਂ ਵਾਲਾ ਪ੍ਰੀਤ ਦਾ ਜਿਵੇਂ ਆਗਮਨ ਹੋਇਆ ਉਹ ਸੁਣਦੇ ਹਾਲਾਤ ਨੂੰ ਇੱਕ ਜੁਗਨੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੰਦ ਕਰਕੇ ਮੇਰੇ ਸਾਥੀ ਕੋਲ ਕਹਿਣ ਦਾ ਯਤਨ ਹੈ Oh
बन मोती मिठरे मोतिया बड़ी सरकार फुल फुल तो फुला एक चन तेरे वर्गा पता नहीं चढ़िया नेरे रोशन करता पर तू नेरे का फरिया उस चन से कोई दाग ना चमकी पर तेरा मथा बहुत सारी संत वालों मेरे वीर वालों बजुर्गों वालों मातावान वालों भैन वालों छोटे छोटे बच्चों वालों बहुत सारा कीर्तन सत्कार किया गया नाम मेरे साहब आप जाने जाने हर मैं बोलिया सब कुछ जानता किसका अगे की चाहे अरदास सतगुरु जी कृपा कर सारे ने माण सत्कार के वाधा कर अपने घरों घरों नाम धर्म गुरु सिखी जीवन हरम दर फतेह वर्ष सतसंग जी शायद पहली बारी इस नगर के दर्शन करने का सुभाग प्राप्त हो सतसंग जी जो आप इतिहास पढ़ते हैं ना एक सज्जन होया उन्हें बड़ा बा कमाल दी लाइना लिखी है उसका नाम है तुलसीदास जिसने रामायण लिखी है वह कहता जननी जने तो भगत जन के दाता ते सोर नहीं तो जननी वांझ रहे काहे गवावे होए
बस दो मिनट का बचन करके खिमा मंग लेनी है। और कहना है औरतें जे तू इस संसार से संतान पैदा करनी चाहनी है ना, जा दाते नू जन्म नहीं, जा भक्त नू, जा सूरमे नू, और इस धरती नू माण है। क्योंकि सतसंग जी जरा खेडना ना, ये तो बड़ी भक्ति कोई नहीं, और ये तो बड़ी अज के जमाने सूरमताई खिडारियों का पिंड है। जिथे खिडारी बनना बड़ा औखा ना, उत्थे खिडारी पैदा करने बड़े औखे ने। मेरिया मातावां भैणां दे सिर सीना चढ़ना समुचे संसार दे विच जिथे खिडारियों के तौर पर इस पिंड का ना उज्जवल होना। अज दिल्ली की धरती से इतों एक मटियार है, जिहड़ी बाहरली कंट्री छड्ड के सिद्धी दिल्ली आके उतरी है। जिहड़े मेरे वीर मेरे बुजुर्ग मेरिया मातावां मेरिया भैणां उस धरती ते बैठिया ने ना, उतों वड्डी भगती भी कोई नहीं, उतों वड्डी सूरमताई भी कोई नहीं। अज सिर्फ धरती बाई जोड़ी हुई है, पर याद रखियो फतेह हमेशा सच्चाई की होंगी है, फतेह होके रह रही है। क्योंकि साडे मगर कलगियां वाले प्रीतम का हाथ है, गुरु ग्रंथ साहिब महाराज का फापड़ा है। जा तू मेरे वल है सतगुर कृपा कर, अरदास करया करिए उस धरती तो साड़ी जित हो, साडे वीर साडीआं भैणां उत्थों जित दे चले लहरां दे इस धरती ते आण। ये अरदास भी अज आपां जरूर करनी है। रोसा सिंह जी इस पड़ा ते इतनियां कु बेनतियां करो प्रवान, अगले पड़ाव ते फिर हाजिर हो जावांगे। तद तक लई दिओ छुट्टियां मनाओ, फतेह आखो जी, वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह, वाहिगुरु जी का खालसा क्योंकि जो परिवार के वालों इतने लंगर लगाए गए हैं बुढ़ी आप चकने में, कृपा करके पंगत लगा लो जी, जिस तरह पहला पकड़ जी पंगत लगा लो।
चाके ने नागे मरे दिखे बलिया मैं खोल बलिया आले निके हो गया सुसार संगत चलिए जी अगे चलिए जी वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह। तीन सारी संगत ने साहब श्री गुरु गोबिंद सिंह जी के गुरपुरब की लख लख वधाई होवे। अज साडे नगर गाखरा दे विच असी नगर कीर्तन जो पहला गुरद्वारा सेंट्रल तो बाद विच सरकारी सीनियर सैकेंडरी स्कूल वाले पासे हुंदा होया पिंड दी परिक्रमा करके हुण गुरद्वारा हेमकुंड साहब पहुंचा आ। इत्थे फ्रूट के लंगर चल रहे हैं। समूह संगतों को बेनती है इस तरह ही बढ़ चढ़ के हिस्सा पाया करो। जिदा नगर कीर्तन के संगत हमा हमा के पहुँच गई हैं सारे ही प्रोग्रामा पे हमा हमा के पहुंचो। वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह। इस तरह ही परिक्रमा करते हुए आप सारिया ने हूँ डेरा बाबा शरणदास जी विखे बाबे शहीद पहुँचना है। उत्थे भी सारिया साध संगत बड़े ही उत्साह के नाल सेवावां कर रही हैं। तो बेनती है सारिया ही साध संगत कि आप इस तरह ही अगे चलते जाना है। तो बेनती कर रहे हैं सारिया साध संगत कि समाप्ति के समय गुरु संगत वास्ते जो प्रशादा के लंगर हैं वो जो अपने सेंट्रल गुरुद्वारा साहब के सामने जो पार्क बनया होया है उत्थे होणगे। सो सारिया ही साध संगत इस तरह वध तो वध गिणती दे विच पहुँचने की कृपालता कर। सारी ही साध संगत को समूह गाखल नगर निवासियों के वालों धन धन गुरु गोबिंद सिंह जी महाराज तिना के अवतार पुरख लख लख मुबारक भेट कर रहे हैं जी। वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह। Okay.
एक गल सुनो राजे वरिंदर Thank you.
लगी है रोड़ पे, लगी है रोड़ पे, मेरे मन
Oh,
Thank you.
I'm
ਕਲਗੀ ਵਾਲਿਆ ਸੱਚ ਦੇ ਪਾਂਧੀਆ ਜੀ ਅਸੀਂ ਭੁੱਲੀਏ ਕਿਵੇਂ ਅਹਿਸਾਨ ਤੇਰਾ ਬਸ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਤੇ ਆਂਚ ਨੂੰ ਆਉਣ ਦਿੱਤੀ ਭਾਵੇਂ ਹੋ ਗਿਆ ਬਾਗ ਬਰਾਮ ਤੇਰਾ ਫੁੱਲਾਂ ਕਹੋ ਫੁੱਲਾਂ ਤੋਂ ਕੋਮਲਾਂ ਨੂੰ ਬੇ ਮੈਂ ਤਾਂ ਬੰਦਾਂ ਨੇ ਆਪ ਖਿਲਾਰ ਦਿੱਤਾ ਉਹ ਦੁਨੀਆਂ ਉਹਨੇ ਨੇ ਪੂਜਦੀ ਫਿਰੇ ਤੈਨੂੰ ਦੁਖੀ ਲੋਕਾਂ ਲਈ ਵਾਰ ਪਰਵਾਰ ਆਓ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ
गुरु महाराज ने भी वाक्य गुरु सत्य निवासान पाए ताकि दासर में भी यहाँ दुनिया सतगुरान चरणों में प्रवान हो जाए। उस तो पहला मैं बेनती करा कोई कमेटी वाला देख जाए और जो बच्चे उनका रेलता कर देना उन्होंने कहो जब चुप कर दें जहाँ संगत दुरुस्त आते विराजमान हो जाए क्योंकि सात संघ जी उन्होंने मन को काबू रखना कोई सौखी गल नहीं क्योंकि गुरु गोबिंद सिंह महाराज उन्होंने बचपन के चोज आप बयान कर रहे हैं उन्होंने बेअंत चोज किए ने आओ उन्हें चोजों के बच्चे एक होर चोज कह के जमा निजात को जाना मेरे वीर वालों सिफारश आए वे कोई गर्म जी करता भी संधि की जाए तो भी करा क्योंकि समय सीमित है इन्हें सीमित समय से कुछ किया भी नहीं जा सकता कुछ छद्या नहीं जा सकता सतगुरु कृपा करना आओ जो अजात गुरु महाराज जी ने बच्चे गुरु फतेह ने आसान पाई कोई भी रस्म मानी न रहे गज वज के सर्वत माई पाई आखो जी वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह। संगत जी अगर गल नहीं बनी अपने बच्चों का जन्मदिन हो ना अंदर डीजे लगते हो ना आप सौने तो ना किसी ने सौर देंगे अगवाडियों चमके भी टप रहे आलमत पूर्व है साढ़े बापू का बापू ओ जिसने साड़ी खातर पांच पीढ़ियां शहीद करवा दी हैं दुनिया का इतिहास पढ़ के देखो कोई भी लेबर यह जो नहीं जिसने अपनी उम्र की झोली में अपने पुत्रों ने सिर पाए हो केवल तक केवल गुरु गोबिंद सिंह महाराज पांच पीढ़ियां अपनी उम्र की खातर शहीद करवा दी उन्होंने परदादा गुरु अर्जन देव महाराज शहीदों के सरताज गुरु हरगोबिंद साहब महाराज उन्होंने दादा जी चार जंगा जन्म के खिलाफ उन्होंने लड़िया गुरु तेग बहादुर महाराज जी की शहीदी ने कौन नहीं जानता बाप शहीद माता शहीद अगो चारे बाग के फुल भी शहीद पांच पीढ़ियां साढ़े तो कुर्बान की एक बार फिर फैसला करो कोई भी रस्मा मानी ना रहे सर्वत माई पाए गज के आखो जी वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह। परम सम्मान जो गुरु सत सिंह जी एक खुदा फकीर पंजाब की धरती से चले है पटना साहब की धरती से पुजे इतने जाके मरोहा तो डेरा ला रहे हैं मामा कृपाल चंद जी जाके दसिया माता नानकी जी माता गुजरी जी एक फकीर मुसलमान है और निश्चय करी बैठा कि इस बालक ने दर्शन करने हैं उन्हें आके पूछा वकील जी जो कुछ चाहिए ले लो गुरु तेग बहादुर महाराज आसाम की धरती से चले हुए हैं सब तो पहला वो आने बालक के दर्शन करेंगे फिर किसी को दर्शन करवाए जा सकते हैं। जवाब पता की देता है और कहना जे खुदा दे बराबर तेरे कोल कोई चीज है परमात्मा दे नाम दे बराबर जे तेरे कोल कोई चीज है दर्शन जी आज जो परमात्मा ने ना लैन की बारी आँदी है ना जो काम ने आप दुनिया से आए हैं उस काम में बसार बैठे हैं दुनिया को बहुत सारे धर्म ने सारे सत्कार योग ने हरेक धर्म का आपो आप आपो अपना सिद्धांत है और जरूरी नहीं कि एक धर्म का सिद्धांत दूसरे धर्म के सिद्धांत में मेल खा जाए पर एक गल सारे धर्मों में सांझी है और इंसान इस दुनिया से आया क्यों और करना की चाहिए महाराज जी तो उपकार के बंदे ने और गुरु के सिखा पई प्राप्त मानक बिहारिया गोबिंद मिलन की एक तरीवारी है एक तरीवारी उस अकाल पुरख नु मिलन दी है और संग दे नालों बड़ा कोई जरिया नहीं जिन्हें पूर्वले जन्मां दे विच बहुत बड़ा नाम दा धन कमाया होवे ना उहनूं इह सत संगत प्राप्त होंदी है इह नहीं गल नहीं और उस फकीर ने आके उस परमात्मा के नाम के बराबर जो कोई तेरे को चीज है तो दे सकते हैं सह संघ फीर तीखन साहब फकीर ने दर्शन करवाएगा हजारों सिखा ने संतान ने दर्शन किए ने मेरे पीत ने इतने बड़े चोज किए ने उन्होंने उसे एक चोज है राजा फतेह चंद मैनू की राणी इन अकाल पुरख ने सारा कुछ धन दौलत दिता महल दिते राज दिता पर ना लड़का तो ना लड़की
बच्चे की जात परमात्मा ने दिखी नहीं। मेरिया सत्कारयोग मातावान बैठिया, सत्कारयोग विद्वान सज्जन बैठे हो, बच्चे की दात कि मिठी होंगी है, उस मां नूं पुछ के देखो, उस बाप नूं पुछ के देखो जिसनों अकाल पुरख ने इस दात तो वांझिया रखा होया है। बच्चों वर्गा मेरा इस दुनिया से होर कोई नहीं, हम इन्हों के घर संतान कोई नहीं। कितने गए ने पंडित शिवदास के कोल, पंत जी कोई टीवा लाओ, कोई पत्री खोलो, कोई सानू हवन दसो, जग दसो, साडी जग दे नाल साथ पै गए। और पंत ने हाथ जोड़े नहीं, और कहिंदा जदों मैं कुछ नहीं सा उदों अपने आप नूं बहुत कुछ समझदा सा, पर जब अज मैनूं कुछ पता लगा ना, हुण मैनूं पता लगा सजणा जिथे चलिया सी तूं हजे उत्थे बैठा है। ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕਦਾ, ਜੋ ਤੁਹਾਡੀ ਕੋਈ ਰੀਤ ਪੂਰੀ ਕਰ ਸਕਦਾ ਨਾ ਉਹ ਮਾਂ ਗੁਜਰੀ ਦਾ ਲਾਲ ਪੂਰੀ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਹੁਣ ਰਾਣੀ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਉਹਦਾ ਐਡਰੈਸ ਦੱਸੋ, ਕਿੱਥੇ ਉਹਨੂੰ ਮਿਲੀਏ, ਕਿੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰੀਏ। ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਜੇ ਉਹਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਨੇ ਨੇ, ਜੇ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਕੁਝ ਲੈਣਾ, ਉਹਨੂੰ ਮਿਲਣ ਜਾਣ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ, ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਤਿਕਾਰ ਹੋਵੇ ਉਹ ਆਪਣੇ ਆਪ ਮਿਲਣ ਆ ਜਾਇਆ ਕਰਦਾ। ਹੁਣ ਪ੍ਰੇਮ ਦੀ ਲਿਵ ਲੱਗ ਗਈ ਹੈ, ਰਾਜਾ ਤਾਂ ਰਾਣੀ ਆਪਣੀ ਮਹਿਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਗਏ। ਰਾਣੀ ਨੇ ਮਾਰਿਆ ਚੌਂਕੜਾ, ਨਾ ਖਾਣ ਦੀ ਸਭ ਨਾ ਪੀਣ ਦੀ ਸਭ, ਕੇਵਲ ਤੋਂ ਕੇਵਲ ਇੱਕੋ ਰਕਵਾਈ ਹੋਈ ਹੈ, ਗੁਜਰੀ ਦੇ ਹੀਰਿਆ ਆ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਦਰਸ਼ ਰੱਖਾ ਗਿਆ, ਆ ਮੇਰੀ ਸਿੰਨੀ ਮੌਤ ਕਿਵੇਂ ਭੱਜ ਜਾਵੇ, ਮੇਰੇ ਵੀ ਜੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਂਝ ਬਣ ਜਾਵੇ, ਮੇਰੇ ਵੀ ਕੋਈ ਬੱਚਾ ਬੱਚੀ ਹੋ ਜਾਵੇ, ਮੈਂ ਵੀ ਸੰਤਾਨ ਮਾਨ ਬਣ ਜਾਵਾਂ, ਮੇਰੀ ਦੁੱਖ ਨੂੰ ਵੀ ਭਾਗ ਲੱਗ ਜਾਵੇ। ਬਾਹਰ ਗੋਬਿੰਦ ਰਾਏ ਨੂੰ ਰਾਣੀ ਮਹਿਣੀ ਜਿਵੇਂ ਯਾਦ ਕਰਦੀ ਆ, ਜਿਵੇਂ ਚੇਤੇ ਕਰਦੀ ਆ, ਉਸ ਉਹਦੇ ਹਾਲਾਤ ਨੂੰ ਭਾਬੀ ਜਿੱਥੇ ਕੁਝ ਕਹਿਣ ਦਾ ਯਤਨ ਹੈ। Thank you.
मीन मिसल कबूतर बहुत भोली तो पंछी नहीं सियाना तो कांज है मैं रुख मेरे ना लगे मैं बहुत पक्के पर सुख नहीं बोल दी सांज है ओ मलकी रामा नाते ने बड़े जग के पर रिश्ता कोई नहीं बचे थे मां जी बहुत सारे संत वालों बहुत सारा की नमस्कार आया सतगुरु की कृपा करन हाजिर अपने दर का प्रवान कर सतगुरु जी मापे बच्चा यकीन कर दिया मापे बच्चों ने की नहीं करते खास करके मामा और माफ करना मापे बच्चों की खातर खूह जार पाने वेखे गए हैं और बड़े दुखी में गल यह कहनी पड़ी है अजिहा समा आ गया मापे बच्चों तो दुखी होकर खूह च छाला भी मार दी दी गई जमाना यह आ गया है कहें मां का कर्जा पुत्र सत जन्म ला नहीं सकता पर दस संत ने दस कहता हों के सारे जन्म नहीं ला सकते एक कंज का पुत्र है अपनी मां को कहता पिया मां सारी दुनिया कह जाती है कि मामा का कर्जा पुत्र ला नहीं सकते अज मैं तेरा सारा कर्जा ला रहा दस मेरे सिर तेरा कर्जा कहीं बचिया मामा का करदा पत्थर ला नहीं सकते कहना पर मैं ला देना मैं रखा नहीं मैं किसी का नहीं रखा तो कहनी इदा करना कि शाम को बाजारों एक कच्चा घड़ा ले कहते दस नहीं गल कच्चा घड़ा आ गया अजकल के दिन सन कहीं ये पानी भर के दो तीन दिन बाहर कूड़े च पा रहा है तो कहना मैं दसिया नहीं भी होर भी करजा है कहनी पुत्र अज रात को तेन दसा तू इदा करी अज अपने कमरे के बच्चे जाए मेरे कमरे के सौना पै मंजा डा दिता गया जो थोड़ी जी नींद आने लगी ना आवाज मारी पुत्रा तो मैंने प्यास लगी है जोड़ा घड़ा बाहर रखे मैं वो तो पानी भर के लिया गिलास पानी का आया मां ने जान बुझ के बिस्तर से डोल दिता कहनी पुत्रा मेरा बिस्तरा गिला हो गया इदा कर तू मेरे मंजे पर आया तो मैं तेरे मंजे पर सौवानी अजे थोड़ा जहा मैं गाँव लगा पिछड़ा प्यास फिर लग गई हम बिस्तर वो भी गिला करता जब दो तीन बार ये क्रिया पर आई है ना क्या बुढ़िया तेरा दिमाग खराब हो गया गल कभी भी आई सी अब तू मेरी नींद हैरान कर दी कहने बचिया अजे तक एक घंटे का कर्जा भी नहीं उतरिया तू नहीं जानता तेरी मां जानती है
दसों दसों मिनटों बाद बाथरूम कर दिया करना सी। मैं तो पानी के नाल बिस्तर चला किया और अगले था मैं पहली सी तेन सुके था पानी चरण फर लेना कोई पिता होगा बच्चा सबूत बन के दिखा दे दस कहना हों सजना अगर काम तो मारो आना ना मां तेरे तो मंगती की है डालर नहीं मंगती तोड़ नहीं मंगती रुपये नहीं मंगती जिते अपनी पत्नी का हाल चाल पुछना जिते अपने बच्चे गल के ना लाना ना उसे अपनी मां को भी पुछ लिया कर मां तेरी सेहत ठीक है मां को किसी दवाई की लोड़ नहीं पैनी। जो नौजवान पुत्र अपने बापू का मोढ़े से हाथ रख के कह दे बापू फिक्र ना कर तेरा पुत्र तेरे नाल है कोई ब्लड प्रेशर की शुगर की गोली नहीं खानी पवेगी मापे मंग ले किसी की कीमता केवल ये हाल चाल पुछ लिया करो सजना जिस दिन तू इस दुनिया से आया सी उस दिन गोद तेरी मां का शरीर तेरा सी दस कहना हों जो तेरी मां इस दुनिया तो जाए ना फिर तेरी मां का हो तो गोद तेरी होना समझी मैं थोड़ा बहुत मां का कर्जा उतार दिता है हम राणी मैंने आवाजा मार दी है गोविंद राय अमृत पर चाहिए एक विद्वान सिंह ने कहता है कहता खुदा मंजूर करता है दुआ जो दिल से होती है लेकिन मुश्किल यह है जो बड़ी मुश्किल से होती है। गुरु ग्रंथ साहिब महाराज जी कहते हैं व्यक्ति कदे ना हो गए जन की अरदास पर जन बनना बड़ा औखा है कहते ने दिल की तार जिन्होंने खड़की है गुजरी का नाल आके गोदी के बैठ गया मां अखा खुल मैं आ गया है वो कहने मैं तो तेरे तो पुत्र मंगया सी मेरे सतगुरु कहने के कला पुत्र मंगया होंदा ना गुरु नानक महाराज की कृपा कर दे तेरी गोद ही हो जानी सी पर तेन पुत्र मंगया सी मेरे वर्गा तो मेरे वर्गा तो फिर नहीं हो सकता अज तो तू मेरी मां तो मैं तेरा पुत्र मेरे सतगुरु ने अजिहियां कृपा कीतियां पर सतसंग अज सा भरोसा ही नहीं रहा अज सा अरदास का भरोसा ही रहा अज सा भरोसा कितने रहा आज जिहड़ियां सानू मुल्कां वालियां दुकानां बनियां होईयां ने असीं पदार्थ मंगण वास्ते इत्थे तुरे फिरदे हां भटकदे फिरदे हां जदों इंसान दुनिया तों चले जांदा फिर भाई साहिब नूं कहिंदे भाई साहिब अरदास कर दिओ सतगुर दी जिहड़ी आत्मा नूं अपने चरणां दे विच रखण माफ करना जिंदे जी चरण कितों कनेडे गए हुंदे ने ਉਹਨੇ ਕਦੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਅਰਦਾਸ ਕੀਤੀ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਿਰਪਾ ਕਰੀ ਉਹਨਾਂ ਮਾਫੀ ਬਖਸ਼ੀ ਮੈਨੂੰ ਆਪਣੇ ਚਰਨਾਂ ਦਾ ਪਿਆਰ ਬਖਸ਼ੀ ਨਹੀਂ ਸਾਨੂੰ ਕਾਮ ਕਰੋਲੋ ਮੋਹੰਕਾਰ ਦੀ ਅਜਿਹੀ ਹਵਾ ਲੱਗੀ ਆ ਅਸੀਂ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਪਦਾਰਥ ਮੰਗ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਦੇ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਨੂੰ ਮੰਗਿਆ ਨਹੀਂ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਕਦੇ ਕੁਝ ਮੰਗਦਾ ਕਦੇ ਕੁਝ ਮੰਗਦਾ ਜਿਹੜੇ ਧੀਆਂ ਪੁੱਤਰਾਂ ਵਾਸਤੇ ਜਿਹੜੇ ਘਰ ਵਾਸਤੇ ਇਤਨੀਆਂ ਅਰਦਾਸਾਂ ਕਰਦੇ ਦੱਸ ਕਹਿੰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਉੱਥੇ ਤੈਨੂੰ ਤਿੰਨ ਗੱਠਾ ਕੱਫਣ ਵੀ ਨਸੀਬ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਤੈਨੂੰ ਜੇ ਕੁਝ ਮਿਲਣਾ ਨਾ ਇਹ ਨਾਮ ਦਾ ਧਨ ਮਿਲਣਾ ਇਹਦੀ ਕਮਾਈ ਕੀਤੀ ਨਾਲ ਜਾਣੀ ਹੈ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਜਾਗਿਆ ਕਰੀਏ ਜਿੱਥੇ ਮਾਇਆ ਦਾ ਦਸੰਦ ਕੱਢਣਾ ਉੱਥੇ ਸਵਾਸਾਂ ਦਾ ਵੀ ਦਸੰਦ ਕੱਢਿਆ ਕਰੀਏ ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਆਗਮਨ ਪੁਰਬ ਮਨਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਇੱਕ ਅਰਦਾਸ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਿਆ ਕਰੋ ਦਾਸ ਕਦੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਛੱਕ ਲਓ ਤੁਸੀਂ ਕਹੋ ਤੂੰ ਚੰਗਾ ਬੰਦਾ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਕਹਿੰਦਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਨਾ ਛਕੋ ਨਾ ਛਕੋ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਕਹਿੰਦਾ ਬਾਣੀ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜ ਜਾਓ ਤੁਹਾਡੇ ਅੰਦਰੋਂ ਆਪਣੀ ਆਪ ਆਵਾਜ਼ ਆਵੇਗੀ ਕਲਗੀਆਂ ਵਾਲੇ ਆ ਮੈਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਵਰਗੇ ਬਣਾ ਲਾ ਕਿਹਨਾਂ ਵਰਗੇ ਆ ਜਿਹੜੇ 40 10 ਲੱਖ ਦੇ ਨਾਲ ਮੁਕਾਬਲਾ ਕਰ ਗਏ ਆ ਜਿਹੜੇ ਸਰਹੰਦ ਦੀ ਧਰਤੀ ਤੇ ਨੀਹਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖਲੋਤੇ ਵਿਚਾਰੇ ਛੱਡੀ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਜੀਰ ਖਾ ਤੇਰੇ ਜ਼ੁਲਮ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰਵਾਨ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਤੇ ਸਾਡੇ ਅੰਦਰੋਂ ਆਵਾਜ਼ ਆਵੇਗੀ ਅਰਦਾਸ ਕਰੀਏ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਕਲਗੀਆਂ ਵਾਲੇ ਆ ਕਿਰਪਾ ਕਰੀ ਕੋਈ ਵੀ ਦਿਨ ਅਜਿਹਾ ਨਾ ਚੜੇ ਜਿਹੜੇ ਦਿਨ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾ ਜੁੜਾ ਜਿੱਦਾਂ ਬਾਣੀ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜ ਗਏ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕਹਿਣ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਪੈਣੀ ਆਪਣੇ ਅੰਦਰੋਂ ਆਵਾਜ਼ ਆਵੇਗੀ ਦਸਾਂ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦੇ ਧਿਆਨ ਸਮਾਂ ਸਮਾਪਤੀ ਵੱਲ ਵਧਾ ਜਾਂਦਾ ਢਾਡੀ ਕਲਾ ਢਾਡੀ ਰੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੱਚੀ ਕਹਿ ਕੇ ਖਿਮਾਂ ਦੇ ਜਾਤਕ ਹੋ ਜਾਣਾ ਆਪਣੀਆਂ ਮਨੋ ਦਿੱਤੀਆਂ ਲੈ ਜਾਓ ਉਹ ਜੀ ਦੀ ਧਰਤੀ ਤੇ ਅੱਜ ਸਾਡੇ ਵੀਰਾਂ ਨੂੰ ਅੱਜ ਸਾਡੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਨੂੰ ਉੱਥੇ ਕਿਉਂ ਦੇਖਣਾ ਪਿਆ क्योंकि मेरे कलगिया वाले प्रीतम ने प्रवान किया गुरु के सिखा जो जुलम करना पाप है तो जुलम सहना महापाप है यह सिक्ख्या लैके साथ हक लैन की खातर और सत्संग जी ने सरकार ने सोचा कि पंजाब की जवानी खत्म हो गई पंजाब का बचपन खत्म हो गया
इतने गुरु नानक महाराज जी की कृपा बरस रही है, इतने गुरु गोबिंद सिंह महाराज जी की शक्ति विचर रही है। इस धरती से हमें खालसा जोड़ा है, जिन्ना चिर पंजाबी शेर जीते ने, जिन्ना चिर गुरु गोबिंद सिंह महाराज जी ने पुत्र जीते ने, साडे हाथ कोई नहीं खोल सकता। कदे उसने साडे तो साडे पानी खोए, कदे साडे तो साडे बिजली खोई। अज साडी मां साडी दुनिया ते अख जुर्माना रखी बैठा, एक शहर नहीं सकिया कर्म धरती समुद्र करके जिन्हें चार को सत्रह कही तलिए वाले पिंड पुत्र अज इस धरती से जीते ने। इस धरती से तेन पैर नहीं पा देंगे, जिन्हें एक कंता राही इस दिल्ली सरकार ने मंकारिया, उस वे हालात में मेरे साथी को कहने का जत्न है। ਸਾਡੀ ਅਪੀਲ ਕੋਈ
ਕਸ਼ਮੀਰ ਦੀਆ ਕਿਆ
आजाद करवाने बदले सिंघा जाना कीमती रोलियां ने। मैं बद बद घाट तो जिले बड़े बाग अंदर हस हस के खादिया गोलियां ने ते ऊधम सिंह भगत सिंह अते सराबे ने सिर बन के मौत पाई इत्थे ओ लोको दाप शहीदां दे खून दी ते चरखे नाल आजादी ने आई इत्थे। मैं कुड़ियां बाण नूं चरखे चलाए असां असीं चरखियां दे उपर चढ़े होए आ कंघे बाण करवा के तन अपना भारत वर्ष दे ते सब छड़े होए आ ए सोनी दा घर नहीं खुर जाणा असीं उपर दीआं देगां दे विच कड़े होए आ पर हुक्म आ गया के पंजाब छेवा दरिया बगदा ना नशिया का ओरी गल की जा रही दस बेनती कर रहा सी ते मापे कदों दुखी होंदे ने घंटा लगोजन दे विच गल करके संतां ने संत करके खमां दी गात को जाना और दस बेनती कर रहा सी ते मां बाप दा कर रहा बाबू फरोज जी सरप होया उसने मां बाप तक कविता कही है बड़ी सोहणी सारी करता नहीं मैं आखन का कि समय बहुत लग जाए तेल का केवल सार साझा करना ताकि मेरे पीरों मेरे बच्चों को गल समझ आ जाए अस कहना की चाहते हैं। और कहना मां सा अमड़ी के निके जी ने दिल में सोना है महाभतों का रब ने उसारे मेरे सत्कार के प्रोफेसर साहब बैठे ने असं स्कूलों में पढ़ते रहे हैं मैं अज तक इसका उठा किसी पाया नहीं मार मार चुकिया जहान सारा हारिया लख लख शुक्र उन्हें रब का गुजारिया रब का शुक्र किया करता बड़ी लंबी है कि लिखता है और कहना सदना उम्मीदा वाले दिन जो नेड़े आए बड़ा कहर से गुजारिया तुरे तुरे जाने खड़ोती एक सुंदरी ने जोड़ के बगाड़ा नहीं लैना बड़ा मारा काले कंघराहे वाल वेख उस सुंदरी ने चंद मत बुटनी का गया परवा रहा दत मत तक ने पुछिया से उस नारी इत कत खड़ा इस तरह तू बचा रहा वो कहता अखियों परोखे होना मुख तेरा मौत दिखे तेरी सोनी सूरत नूं जिंदगी में धारिया बोलू मटियार को खून के पुजारिया ने थोड़ा जिहा तैनूं मैं चौधरी साहब बना रहा कट के लिया मैं जे तू जन्म अपनी का नाम ही मैं तेरे नाल मिलना कमा रहा जे तू अपनी मां का दिल कट के लिया मैं ना मैं तेरे नाल ब्याह करवा लूंगा। बाबू जी देखते ने कुछ नहीं बचा रहा कुछ नहीं सोचा दौड़ा दौड़ा घर आया मां सुती पई है और आके अपनी मां दे कलेजे दे उत्ते मार के छुरा दिल कट लिया जो तुरन लगा ना तो कहना दिशे ते बकारा में ऐसा अन्ना होया उच्चा नहीं मैं था नहीं मैं देखा बचारिया फिटा लगा भगया हूं दे मुझीमी होते मुठी विचो उस में दिल यो पकारिया बारी मले हाही जावे तेरे तो लाख बारी सत तनी लगी मेरे पुत्रा प्यारिया ओ मां दा दिल कट के तुरिया मां फरने मामा दे दिल अज भी कटे जांदे ने जिहड़ी गल मैं कहना चाहुंदा है जब एक मां दा पुत्र है बड़े रीटां दे नाल चामां दे नाल पालिया होणा जब समय इक दा सूटा लाउंदा ना एक किस्म दा अपनी मां दा दिल पिया कटदा जब फिर अपनी नार दे विच टीका लाउंदा मां दे अंदरां ते उहदे दुनिया ते पिया फिरदा है मां देखण नूं जोड़ी होंदी है मां कदे अपने बच्चे नूं तरसीस नहीं दिंदी जो बच्चे नशे दे विच गुलतान हो जांदा ने उस मां नूं पुछ के वेखो किहड़े दिल दे नाल कहना पैंदा है जो तां तूं ना जांदा कोई मां कहिंदी है पर कहना पैंदा है ओ सच
ਸਿੱਖਣਾ ਸਮੇਤ ਨੇ ਸੁੱਟੇ ਲਾਉਣ ਵਾਲਿਆ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਖਰਾਬ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਜਦੋਂ ਨਸ਼ੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗਲਤਾਨ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਕਿਸੇ ਭੈਣ ਦੀਆਂ ਸਤਰਾਂ ਦੀ ਮੌਤ ਹੁੰਦੀ ਆ ਕਿਸੇ ਮਾਂ ਦੀਆਂ ਅਸੀਸਾਂ ਦੀ ਮੌਤ ਹੁੰਦੀ ਆ ਕਿਸੇ ਪਗੜੀ ਵਾਲੇ ਸਰਦਾਰ ਬਾਬਾ ਦੀ ਪਗੜੀ ਨੂੰ ਦਾਗ ਪਾ ਲੱਗਦਾ ਉਤਨੀ ਅਸੀਂ ਜਵਾਨੀਆਂ ਕਿਹੜੀਆਂ ਨਸ਼ਿਆਂ ਤੇ ਲਾਉਣ ਲੱਗ ਪਏ ਜਵਾਨੀ ਤਾਂ ਆਪ ਆਪਣੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਨਸ਼ਾ ਹੈ ਜੇ ਤਾਂ ਨਸ਼ੇ ਤੇ ਲਾਉਣਾ ਨਾ नाम खमारी नानका जड़ी रहे दिन रात इन्हें नशे तो कहने बचना कलगे वाले प्रीतम ने खुशियां कहने प्रेस करनी है एक कंपा बंद करके मेरे साथ कुछ कहना जतन है।